कमबैक्स हमेशा डिफिकल्ट होते हैं. समटाइम वो बोलते हैं दैट कमबैक्स इज इवन मोर डिफिकल्ट देन स्टार्टिंग ब्रांड न्यू. अगर आप एक नया घर बनाते हैं तो ग्रीन फील्ड है, आर्किटेक्ट आता है बना देता है, बट टू रीलॉन्च इज लाइक repairing a house with mains on, right? Or repairing an aircraft while flying, right? So launching a bike like BSA, which was always loved by people. Okay. In their memory, there is a BSA, which was a symbol of good times, अच्छे times के लिए उसको देखा. जब नई लॉन्च करते हैं तो सबका ये होता है, अरे ये शोले पहली शोले की तरह नहीं है. पहले की तरह. तो इसीलिए इस पर डबल मेहनत करनी पड़ती है, so that when people see it, उनके मुंह से पहले निकल जाए. Right? That wow is the most important thing.